तो दोस्तों, अगर आप स्मार्टफ़ोन यूज़ करते हैं तो कभी ना कभी ये प्रॉब्लम ज़रूर आता है कि मोबाइल में साउंड ही नहीं आता है। ऐसा किस लिए होता है और इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, इसके बारे में आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आपके फ़ोन में भी साउंड नहीं आ रहा है, कुछ भी प्ले करते हैं तो फ़ोन साइलेंट हो जाता है और कोई साउंड नहीं बज रहा है, तो इसको कैसे ठीक करते हैं, आइए जानते हैं। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम, इसमें मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये सब दिया है। यहाँ से आप इन सब का वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब साउंड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अगर मीडिया वाला साउंड 0 है तो इसका मतलब आपके फ़ोन में कोई सॉन्ग प्ले करेंगे तो उसका साउंड नहीं आएगा। इसके लिए आपको इसे फुल कर देना है। अगर ये फुल है तो इसका मतलब आप जब भी कोई गाना प्ले करेंगे या वीडियो प्ले करेंगे तो उसमें साउंड आएगा। इसी तरह अगर कॉल आता है और मोबाइल में कोई साउंड नहीं बजता है, कोई रिंगटोन नहीं बजता है, तो उसके लिए यहाँ से रिंगटोन वाला वॉल्यूम को फुल कर दीजिए। जब रिंगटोन वाला वॉल्यूम फुल रहेगा तो रिंगटोन का साउंड आएगा। उसी तरह नोटिफिकेशन साउंड के लिए नोटिफिकेशन वाला वॉल्यूम को फुल रखिए। यहाँ से सब वॉल्यूम को फुल रखिए, बस यही है। अगर ये सभी वॉल्यूम फुल हैं तो आपके फ़ोन में साउंड आएगा। कई बार क्या होता है कि गलती से वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस हो जाता है, जिससे वॉल्यूम एकदम 0 हो जाता है और इस वजह से कोई साउंड नहीं आता। तो इसका सलूशन यही है, आपको सेटिंग्स में जाकर साउंड एंड वाइब्रेशन में जाकर जो भी वॉल्यूम कम है उन सबको फुल कर देना है। उसके बाद फ़ोन में साउंड आने लगेगा। फ़ोन में साउंड नहीं आने का एक और कारण भी हो सकता है। आपको ऊपर तरफ रिंग का ऑप्शन दिखेगा। अगर यहाँ पर वाइब्रेट लिखा होगा तो कॉल आएगा तो आपका फ़ोन केवल वाइब्रेट करेगा, और अगर साइलेंट मोड में होगा तो फ़ोन में कोई साउंड नहीं आएगा। तो एक बार चेक कर लें कि कहीं फ़ोन साइलेंट मोड में तो नहीं है। अगर है तो इसे रिंग वाले मोड में रखना है ताकि फ़ोन में सभी साउंड सुनाई दे। तो इस वीडियो में बताए गए तरीके से आपके वीडियो में जो साउंड नहीं आ रहा था उसे ठीक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।